तो आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास यहाँ पे 3 मोबाइल चार्जर सर्किट हैं और इन चार्जर सर्किट का यूज करके हम कैसे घर पे एक 12 वोल्टेज की पावर सप्लाई बना सकते हैं। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो वीडियो को भाई आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे इस पावर सप्लाई को बनाने के लिए मैंने 3 चार्जर के सर्किट का यूज किया है। और ये जो मेरे पास चार्जर थे, ये मेरे पास पुराने चार्जर पड़े हुए थे जिनकी जो आगे से पिन थी वो कट गई थी। तो यहाँ पे मैंने पुराने चार्जर का यूज किया है। तो आप भी अपने पुराने मोबाइल चार्जर का यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे हम 3 सर्किट का यूज करेंगे 12 वोल्टेज की सप्लाई बनाने के लिए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसकी जो बॉडी वगैरह थी वो तो मैंने पहले से निकाल दिया। हमें क्या करना है, इनकी ये जो सब मेन सप्लाई वाली वायर है इनको भी हमें सबसे पहले अलग कर लेना है। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इनके सोल्डरिंग आयरन से इनकी मेन सप्लाई की वायर को अलग कर लेता हूँ और फिर आगे चल के मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने तीनों वायर को अलग कर लिया है और इनको अब हम रख देंगे साइड में क्योंकि इनकी ज़रूरत हमें नहीं है। उसके बाद अब हमें क्या करना है, इन तीनों सर्किट के यहाँ पे कनेक्शन करने हैं। तो एक बार आप एक सर्किट के वायर के कनेक्शन देख लो किस तरीके से हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि 2 जो ब्लैक वायर हैं ये हमारी इनपुट सप्लाई की वायर है और ये जो आपको वायर दिखाई दे रही है ये हमारी आउटपुट सप्लाई की वायर है। तो यहाँ पे हमें एसी सप्लाई देनी होती है और यहाँ पे हमें डीसी सप्लाई मिलती है। तो हमें क्या करना है, ये जो हमारी एसी सप्लाई वाली वायर है इसके कनेक्शन पैरेलल के अंदर करने हैं तीनों सर्किट के। तो पैरेलल के अंदर कनेक्शन कैसे करने हैं, तीनों के एक एक वायर को हमें एक साथ जोड़ लेना है और जो बाकी 3 वायर बचेगी उसको एक साथ जोड़ लेना है। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसके कनेक्शन कर लेता हूँ, फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने तीनों सर्किट के जो कनेक्शन है पैरेलल के अंदर कर लिए हैं मेन सप्लाई वाले। अब यहाँ पे हमारे पास टोटल 2 वायर बच गई है, इस तरीके से 2 पॉइंट बच गए हैं। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, एक वायर लेनी है, ठीक है। इस तरीके की हम वायर लेंगे और इसको हम जोड़ देंगे ताकि इसको हम फिर प्लग के अंदर आसानी से लगा सकें। तो इस तरीके से हमें इसके वायर को जोड़ देना है। यहाँ पे ये देखिए, इस तरीके से हमें इसको जोड़ देना है। और जोड़ने के बाद मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर टेप लगा देता हूँ ताकि ये आपस में शॉर्ट ना हो। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने पैरेलल के अंदर इसके मेन सप्लाई वाले तो यहाँ पे मैंने पैरेलल के अंदर वायर को जोड़ लिया है। आप देख सकते हो तीनों सर्किट की एक एक वायर को मैंने इस तरीके से जोड़ा है। तो इस तरीके से जोड़ने के बाद यहाँ पे टोटल हमारे पास 2 वायर के पॉइंट बच गए हैं। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक बड़ी सी वायर और जोड़ेंगे। जैसे कि मेरे पास ये वायर है, इसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे इस तरीके से ताकि हमारे पास अब टोटल 2 वायर बच जाए जिसके अंदर हम मेन सप्लाई की वायर को आराम से सप्लाई दे पाएँ। इस तरीके से जोड़ेंगे। ये देखिए, यहाँ पे मैंने जोड़ दिया और इसको हम यहाँ पे जोड़ देंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर टेप लगा देंगे। तो मैं एक बार इसके ऊपर टेप लगा लेता हूँ, फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने टेप को लगा लिया है। तो यहाँ पे हमारे मेन सप्लाई के तो कनेक्शन हो चुके हैं। अब यहाँ पे हमें ये जो हमारी आउटपुट सप्लाई की वायर है इसके कनेक्शन करने हैं। तो यहाँ पे तो मैंने पैरेलल के अंदर कनेक्शन करे हैं, यहाँ पे हम तीनों वायर के सीरीज के अंदर कनेक्शन करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार इसके कनेक्शन कर लेता हूँ, फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने तीनों सर्किट की वायर को सीरीज में जोड़ लिया है। आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने वायर को जोड़ा है, आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, एक सर्किट की जो हमारी प्लस वाली वायर है उसको मैंने दूसरे सर्किट के माइनस के साथ जोड़ा है और जो दूसरे सर्किट की प्लस वाली वायर है उसको मैंने तीसरे सर्किट के माइनस के साथ में जोड़ा है। तो इस तरीके से जब हम कनेक्शन करेंगे तो लास्ट में हमें 2 वायर मिल जाएगी जो कि हमारी सप्लाई वायर होगी। तो यहाँ पे अब हम आउटपुट लेंगे इसका। तो चलिए अब इसको हम सप्लाई देके यहाँ पे चेक करते हैं कि भाई यहाँ पे जो हमारी 12 वोल्टेज की इस टाइप की लाइटें हैं ये काम करेगी कि नहीं करेगी। एक मैं यहाँ पे इस मोटर का यूज करूँगा। तो इन दोनों चीज़ों को हम चला के देखेंगे कि ये काम करती है कि नहीं करती। तो सबसे पहले मैं अपना मेन एक्सटेंशन बोर्ड ले लेता हूँ। तो ये देखिए, ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड है और ये जो हमारी मेन सप्लाई वाली वायर है जिसको हमने अलग से जोड़ा है इसको हम इसके अंदर लगाएंगे। तो इस तरीके से हम इसके अंदर लगा देते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमें लगाना है और लगाने के बाद ना इसके ऊपर मैं इसको लगा देता हूँ ताकि ये वायर हमारी हिले डुले ना, एक जगह पे फिक्स रहे। तो इस तरीके से हम इसको लगा देते हैं।
तो यहाँ पे मैंने इसको लगा दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हो सर्किट के अंदर हमारी सप्लाई आ चुकी है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो हमें सप्लाई मिलेगी वो DC 12 वोल्ट मिलेगी। और यहाँ पे आपको चेक कराने के लिए मैंने 12 वोल्टेज की ये फट्टी वाली लाइट ली है और ये मोटर ली है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, आपको ये 12 वोल्टेज वाली जो मोटर है इसको रन करवा के दिखाऊंगा। तो इसके ऊपर ना मैं पहले ये टेप लगा लूँ ताकि आप अच्छे से देख भी पाओ कि ये मोटर घूम भी रही है कि नहीं घूम रही। तो यहाँ पे देखिए, मैं इस तरीके से यहाँ पे अब वायर को जोड़ूंगा और दूसरी को हम यहाँ पे जोड़ेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि भाई ये जो हमारी 12 वोल्टेज की मोटर है बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और आप मोटर की आवाज़ सुन के खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी स्पीड के अंदर ये मोटर हमारी घूम रही है। क्योंकि ये जो मैंने टेप लगाई है ना, ये आपको वीडियो के अंदर आपको धीरे धीरे घूमती हुई दिखाई दे रही होगी, क्योंकि ये जो वीडियो है मोबाइल कैमरे से रिकॉर्ड हो रही है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। तो यहाँ पे ये मोटर हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। और यहीं पे देखिए मेरे पास ये 12 वोल्टेज की ये फट्टी वाली लाइट है, तो इसको भी मैं आपको चेक कराना चाहूँगा। तो ये देखिए, मैं प्लस वाली वायर को जोड़ रहा हूँ। यहाँ पे ये मैंने प्लस वाली वायर को जोड़ दिया है और इसके बाद ये जो हमारी माइनस वाली वायर है इसको मैं यहाँ पे जोड़ रहा हूँ। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि जो हमारी ये 42 SMD वाली लाइट होती है ये भी हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। तो इस तरीके से आप ये सर्किट बना के ना, आप 12 वोल्टेज की कोई भी लाइट हो इस टाइप की, इसे यूज कर सकते हो, या फिर आपके पास स्ट्रिप लाइट हो तो आप उसे यूज कर सकते हो, या फिर अगर आप 12 वोल्टेज की इस टाइप की मोटर को यूज करना चाहते हो तो आप इसे यूज कर सकते हो। एक चीज मैं आपको बता दूं कि आप इस सर्किट से कोई भी 12 वोल्टेज की बैटरी को चार्ज नहीं कर सकते, तो ये काम आपको नहीं करना। इस सर्किट का यूज आपको सिर्फ छोटी मोटी लाइटों को यूज करने के लिए ही करना है। तो यहाँ पे देखिए, एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे तो मैंने सिंपली आपको इस तरीके से कनेक्शन करके आपको दिखा दिया है, लेकिन आप घर पे खुद से इस सर्किट को बनाना चाहते हो तो यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है कि इसको किसी बॉक्स के अंदर फिट करके ही बनाना है। ध्यान क्या रखना है कि ये जो तीनों सर्किट हैं ये आपस में टच नहीं होने चाहिए। तो उस हिसाब से आपको इसकी फिटिंग कर लेनी है अगर आप इसे घर पे बनाते हो, और फिर आप बड़े ही आराम से इसे यूज कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो भाई वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।